भारत एक अकेली देश है जहां पर रसिया अपनी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट SU-57 और अमेरिका अपना फाइटर जेट F-35 एक साथ भेज रहा है। और यहां पर पूरी दुनिया को पता चलेगा कि F-35 ज्यादा कैपेबल है या SU-57। साथ ही रसिया ने कह दिया है कि हम भारत में SU-57 का ज्वाइंट प्रोडक्शन करना चाहते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि SU-57 भारत के हिसाब से मॉडिफाई होकर बने, तो हम उसके लिए भी तैयार हैं। तो सवाल यह है कि भारत अब देर क्यों कर रहा है? क्योंकि चाइना ऑलरेडी 200 से ज्यादा फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट्स चेंदू J-20 बनाकर बेच रहा है और अब वह सिक्स्थ जनरेशन फाइटर जेट के ऊपर काम कर रहा है।